अविश्वसनीय सेना की ताकत दिखा दिया और ये निश्चित रूप से जो कॉम्बिनेशन दिखाया, जो स्ट्रेंथ दिखाई और जिस प्रकार के शो हुआ, मुझे लगता है ये सिर्फ दिल्ली में देख सकते हैं। रायपुर में ये अनुभव निश्चित रूप से उपराष्ट्रपति जी के सम्मान में बढ़िया कार्यक्रम राज्योत्सव में छत्तीसगढ़ के लिए बहुत बड़ी सौगात है, युवकों के लिए खास तौर से। आज हमारे राज्य का सिल्वर जुबली उत्सव चल रहा है। इस सिल्वर जुबली उत्सव में मैंने माननीय राजनाथ सिंह जी से आग्रह किया था और उन्होंने मुझे पत्र लिखकर बताया कि रायपुर में सिल्वर जुबली उत्सव में सूर्य किरण का शो होगा और आज पूरे छत्तीसगढ़ वासियों में सेना के प्रति, देश के प्रति एक देशभक्ति की भावना जागृत हुई है। उसमें उपराष्ट्रपति राधाकृष्णन जी आए, हमारे राज्यपाल जी आए, मुख्यमंत्री जी आए, विधानसभा अध्यक्ष जी आए, चीफ जस्टिस जी आए और पूरे छत्तीसगढ़ की जनता आई। मैं सबको शुभकामनाएं और बधाई देता हूं कि हमारी भारत की सेना कितनी जांबाज है, कैसे करतब दिखा सकती है और दुश्मनों के कैसे छक्के छुड़ा सकती है, ये सूर्य किरण ने आज दिखाया है। सभी को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। भारत माता की जय। सूर्य किरण _IAF के द्वारा ऐसे सारे शो से आप जुड़ सकते हैं और ये शानदार शो छत्तीसगढ़ में पहली बार हुआ। मैं सोचता हूं कि लाखों की संख्या में लोगों ने इसको देखा है, गजब किया है, अद्भुत प्रदर्शन है, अद्भुत शौर्य है हमारे एयरफोर्स के जवानों का। सर, उपराष्ट्रपति भी शामिल हुए, डॉक्टर साहब भी हुए। लगातार अब ये भी आग्रह किया जा रहा है दर्शकों द्वारा कि हर साल इस तरह का आयोजन होना चाहिए। हाँ, निसंदेह होने चाहिए और करवाया भी जाएगा। आज का प्रोग्राम अति भव्य और दिव्य था, देशभक्ति का सराबोर था। रजत जयंती समारोह छत्तीसगढ़ स्थापना दिवस पे प्रशासन को बहुत बहुत धन्यवाद है। सुबह 9 बजे से बच्चे आए हुए यहाँ पर कड़कती धूप में भी रोमांचित कर दिया। सूर्य किरण की टीम ने अपना अद्भुत प्रदर्शन किया, जिससे लोगों में एक देशभक्ति की भावना, वंदे मातरम और भारत माता की जय से पूरा सेंध लेक एरिया गुंजायमान हो रहा था। और हम बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं और भविष्य में सरकार से यही इसी तरह की इवेंट की आकांक्षा करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय छत्तीसगढ़, जय छत्तीसगढ़ महतारी।